तो आज मैं सेटअप पर लेकर आ गया ब्रश सफाई करने के लिए, क्योंकि हमारा सेटअप बहुत गंदा हो गया था। मैंने सोचा कि अपने पूरे सेटअप की सफाई कर देता हूँ। तो मैं अकेले सफाई कर रहा था कि एकदम से बिलाल भागता हुआ आया। हमजा भाई, हमने जो केज और शेड को कलर करने के लिए दिया था वो कलर होकर आ गया है। तो मैंने सोचा कि हम इसको जल्दी से उठाकर अपने सेटअप पर रख देते हैं। तो फिर मैंने बिलाल के साथ मिलकर सबसे पहले इस केज को उठा के इसकी जगह पे रखा। बहुत हल्का था तो हम दोनों ने इसको आराम से उठा के इसकी जगह पे रख दिया। उसके बाद फिर मैंने और बिलाल ने मिलकर इस शेड को उठाया। ये शेड भी बहुत हल्का था, लेकिन बिलाल से पता नहीं उठ ही नहीं रहा था, तो इसने एंड रास्ते पे इसको छोड़ दिया। फिर मैंने अकेले इस शेड को उठाकर इसको इसकी जगह पर रखा। इसको जगह पर रखने के बाद फिर मैंने देखा कि बिल्कुल आराम से फिक्स भी हो गया है और बड़ा प्यारा भी लग रहा है। उसके बाद मैंने देखा कि हमारे चिंटू चिंटी भी बड़े आराम से थे और सारे पेट्स के पास दाना भी था। उसके बाद मैं सेटअप बंद कर चला गया घर पर। ओके, अल्लाह हाफिज। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।